Hello friends, today we have to concentrate at most awaited chapter of ancient India or earlier ancient India about Harappa civilization or Harappa culture. Okay, and Harappa culture कैसे आया वो हम देखेंगे. Actually we have already discussed about entire Stone Age definitely having three part. जो आया था Paleolithic, then Meso, फिर हम लोगों ने पढ़ा Neolithic, and definitely we have studied about different characteristics in different ages, the characteristics, arms and tools, and important sites of all three ages of Stone Age, Paleolithic, then Mesolithic, then Neolithic. And you should know the first metal discovered by Harappa civilization was what? Copper. The first metal discovered by human being was copper. Actually, Stone Age is called Stone Age. Why? Because they were using only stones, because they didn't have metals. And now the first metal discovered by human being or humankind was definitely copper, and the use of copper along with stone, I mean litho. तो दोनों के मिलने से क्या बन गया था, बनकर बनता है चैल्कोलिथिक एज. Chalcolithic age, am I right? Chalcolithic age, and when humankind actually learnt about alloy metal, कौन सा मिश्रित धातु बनाना उसने सीख लिया, copper plus Sn, I mean to copper plus tin is equal to what? Copper plus tin is equal to bronze age. It means starting of history of human being actually with Paleolithic, then entered in Mesolithic, after the end of Mesolithic Neolithic, and then the advent of Chalcolithic age, and copper plus tin is equal to bronze age. And the as you know, human being were living in first phase of human economy, that was hunter and gatherers. Second phase of human economy is called survival economy, and third phase of human economy is called what? Surplus economy. We have already discussed about in previous classes, we have already discussed about three phases of what? Human economy, hunter and gatherers, survival economy, and surplus economy. Okay, so human being were hunter and gatherers up to Mesolithic age, and entered in the survival economy, or you can say humankind
converted into consumer to producer. And that's why Neolithic age is called revolutionary age. Human, it was a very big change, very remarkable change. कि मानव क्या हो गया, हंटर एंड गैदरर से बन गया सर्वाइवल इकोनॉमी में सर्वाइव करने वाला, कंज्यूमर से बन गया प्रोड्यूसर. इट वॉज बिग अचीवमेंट ऑफ ह्यूमन बींग एंड दिस इवेंट वॉज डेफिनेटली टुक प्लेस इन न्यूलिथिक एज, कंटिन्यूड विथ चैल्कोलिथिक एज. बट आफ्टर the creation of, the production of what? Alloy metal, strong alloy metal like bronze, like kansa. The copper में जब वो tin मिलाना सीख गए और उन्होंने एक alloy metal bronze बना दिया and the, by the help of a strong bronze metal actually they produced what? Bronze and entered in the surplus economy. It is a very interesting story. So the Bronze Age किसको कहते हैं? Definitely Harappa Age, Bronze Age. Harappa culture, Bronze Age. क्वेश्चन भी आता है कि हरप्पा कल्चर कैसा एज था, कौन सा मेटल एज था. डेफिनेटली ब्रॉन्ज एज. एंड आई थिंक इट इज द हेडिंग ऑफ योर एनसीईआरटी बुक्स चैप्टर. ये यहीं से मतलब हेडिंग से ही क्वेश्चन आ जाता है, हरप्पा कल्चर ब्रॉन्ज एज. तो अगर हम मेरा इसीलिए शुरुआत से दिखाने का यही पर्पस था कि कंसेप्चुअली तुम ये समझो कि किस तरह से वो पैलोलिथिक एज से, स्टोन एज से, पैलोलिथिक एज से वो कैसे पहुंच गए ब्रॉन्ज एज तक है? तो जर्नी कैसा रहा, किस बात को लेकर वो ये सारे चेंजेस होते रहे, पैलियो, मेसो, नियो, चैल्को एंड देन ब्रॉन्ज एज एंड डेफिनेटली दिस ब्रॉन्ज एज इज ऑल्सो कॉल्ड हरप्पा कल्चर. वाई हरप्पा कल्चर? ये हरप्पा कल्चर को हरप्पा कल्चर ही क्यों कहते, इसको मेसोपोटामिया से कल्चर क्यों नहीं कहते, इसको सुमेरिया कल्चर क्यों नहीं कहते? हाँ ठीक है, इसको इंडस वैली सिविलाइजेशन भी कहते, मोहनजोदड़ो सिविलाइजेशन भी कह देते. But the most appropriate notion should be, must be Harappa culture. Why? Because first evidence of Harappa culture we found in the site of Harappa. And history में क्या tradition है कि first evidence जहां से मिलता है उसी के name के place पर, नेम के अकॉर्डिंग उसका क्या होता है, नेमिंग किया जाता है. सो डेफिनेटली हरप्पा कल्चर इज कॉल्ड हरप्पा कल्चर बिकॉज द फर्स्ट एविडेंस ऑफ दिस कल्चर वी फाउंड इन हरप्पा साइट. ठीक है. एंड इंडस वैली सिविलाइजेशन और मोहनजोदड़ो सिविलाइजेशन इज नॉट अप्रोप्रिएट बिकॉज वी फाउंड evidences of this culture बहुत सारे ऐसे river valley में इस culture के evidences मिलने लग गए. ठीक है. तो beside this river valley, Indus valley river valley के अलावे भी बहुत सारे river valley में इसके एविडेंसेस मिलने लग गए. सो डेफिनेटली फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन कहना क्या था, वो वैलिड नहीं कहा जा सकता, अप्रोप्रिएट नहीं कहा जा सकता. एम आई राइट? एंड मोहनजोदारो क्यों नहीं कह सकते? मोहनजोदारो इसलिए नहीं कह सकते
बिकॉज मोहनजोदारो सिविलाइजेशन और कल्चर, ये इसलिए नहीं कह सकते बिकॉज हिस्ट्री में मैंने कहा कि नेमिंग जो होता है, नाम रखना जो होता है, वो अकॉर्डिंग टू फर्स्ट फाइंडिंग प्लेस. रामापिथेकस को रामापिथेकस क्यों कहा गया था? बिकॉज रामापिथेकस का जो स्केलेटन है, रामा प्लेस जो था अफ्रीका में, वहाँ से मिला था. तो कोई भी जो नाम रखा जाता है हिस्ट्री में, वो जनरली रखा जाता है फर्स्ट फाइंडिंग प्लेस के नाम पर. ठीक है, तो यहाँ पे तो फर्स्ट साइड, यहाँ पे एक जो फैक्चुअल इंफॉर्मेशन भी मिलता है कि हरप्पा साइट का जो एक्सकवेशन हुआ बाय दयाराम साहनी इन 1922. दयाराम साहनी 1922, वेयर मोहन जोदारो डिस्कवर्ड इन 1922. सॉरी, ये हरप्पा साइट जो है 1921 हरप्पा एंड 1922 मोहन जोदारो. ओके, बाय आर डी बनर्जी और कैन से राखाल दास बनर्जी. इसको ध्यान में रखना जरूरी है, 1921 हरप्पा एंड मोहनजोदारो 1922. ओके, तो प्रेजेंट पॉइंट ऑफ व्यू, तो डेफिनेटली ये फैक्ट भी ध्यान में रखना. दयाराम साहनी एक्सकवेटेड हरप्पा साइट इन 1921, मोहनजोदारो इन 1922. ओके, नाउ इसके टाइम पीरियड को लेकर के देख लो क्या है. टाइम पीरियड अकॉर्डिंग टू मालथस, अकॉर्डिंग टू व्हीलर, अकॉर्डिंग टू ऑरलस्टाइन, अकॉर्डिंग टू गॉर्डन चाइल्ड, सो मेनी स्कॉलर्स गिवन डिफरेंट ओपिनियन अबाउट द ओरिजिनेशन ऑफ हरप्पा. ठीक है, बट आफ्टर ऑल जो है एवरेज जो है, ओवरऑल जो एवरेज निकल के आता है, वो तो ये किस टाइम पीरियड से किस टाइम पीरियड तक इसको कहा जा सकता है. तो डेफिनेटली ये सबका जितने भी स्कॉलर्स हैं और एनसीईआरटी और कार्बन डेटिंग सिस्टम सबका अगर हम देखते हैं, सबको मिलाने के बाद डेफिनेटली ये सिविलाइजेशन का टाइम पीरियड क्या फिक्स किया जा सकता है, 2500 टू 1500 बीसी बिफोर क्राइस्ट. है ना, बिफोर क्राइस्ट है तो इसे रिवर्स में चलेगा ना, 2500 टू 1500 बिफोर जीसस क्राइस्ट. तो ये टाइम पीरियड तुम्हें याद रखने के लिए, तुम्हें रिसर्च स्कॉलर नहीं बनना है यहाँ पे, यू हैव टू बिकम अ एडमिनिस्ट्रेटर. सो हमें कोई ना डिस्प्यूट में पढ़ना है, ना किसी कंट्रोवर्सीज में पढ़ना है. द मोस्ट एक्सेप्टेड जो डेटा है, मोस्ट एक्सेप्टेड, मैंने ये नहीं कहा कि ऑल एक्सेप्टेड, मोस्ट एक्सेप्टेड जो डेटा है उसी को हमें याद करके आगे कैरी करना. ठीक है, तो यहाँ पे 2500 टू 1500 बीसी इसका ये टाइम पीरियड आप याद रख सकते हो. है ना, कई स्कॉलर्स ने भी कहा है कि 2200 बीसी टू 1500 बीसी वाज द डेवलप्ड पीरियड ऑफ हरप्पा सिविलाइजेशन. इट्स ओके, बट ओवरऑल जो है दिखाई देता है कि 2500 टू 1500 बीसी है ना.
Okay. So now the term for what? Expansion of Harappa. Naming to humne dekhi liya, which name was most appropriate. And now the term for, and you should know it, this age was also called Bronze Age, because this age was dominated by bronze metal, alloy metal, bronze metal, and they were capable to create or produce bronze after mixing copper and tin. Okay. And now the term for expansion of Harappa. Expansion of Harappa. सबको पता है कि एक्सपेंशन जब भी पढ़ा जाता है तो कैसे मैप पे कैसे पढ़ते हैं, डेफिनेटली नॉर्थ टू साउथ एंड ईस्ट टू वेस्ट. तो डेफिनेटली इट वुड बी दिस एक्सपेंशन ऑफ हरप्पा कैन बी डिसाइडेड बाय व्हाट अकॉर्डिंग टू फाइंडिंग साइट्स. What was the far north side? Extreme north side was definitely in Manda. In Manda, north up to Manda, Akhnoor district, what? Jammu and Kashmir. अखनूर डिस्ट्रिक्ट जम्मू एंड कश्मीर. एंड इन साउथ इंडिया, साउथ इंडिया में कहां तक मिला है? अप टू दाइमाबाद, अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र. एक समय था जब ये डाटा पढ़ा जाता था, कहाँ तक? तो ये डाटा पढ़ा जाता था अप टू भगत राव गुजरात, बट आफ्टर एक्सकवेशन इन महाराष्ट्र कहाँ तक पहुँच गया? ये दाइमाबाद तक. तो डेफिनेटली मांडा टू दाइमाबाद. एंड इन द ईस्टर्न पार्ट ऑफ हरप्पा, हरप्पा का एक्सपेंशन ईस्ट पार्ट में कहाँ तक मिला है हमें? डेफिनेटली आलमगीरपुर. आलमगीरपुर ये कहाँ पे है? मेरठ डिस्ट्रिक्ट यूपी. मेरठ डिस्ट्रिक्ट यूपी. एंड इन वेस्टर्न पार्ट ऑफ हरप्पा कल्चर कहाँ तक दिखाई दे रहा था? तो डेफिनेटली सुतका गेंडोर. ऐसा लगता है जैसे सोया हुआ गेंडा, नहीं याद रह जाए इसी बहाने. सुतका गेंडोर इन बलूचिस्तान पाकिस्तान. सो इट वॉज द एक्सपेंशन ऑफ हरप्पा. मांडा टू दाइमाबाद एंड सुतका गेंडोर टू आलमगीरपुर. तो दिस वॉज द एक्सपेंशन ऑफ हरप्पा सिविलाइजेशन. ठीक है, मांडा एकदम से ऐसी पढ़ाई करनी चाहिए कि क्लास की पढ़ाई क्लास में ही फिनिश. ठीक है, मांडा टू दाइमाबाद, आलमगीरपुर टू सुतका गेंडोर. ठीक है, ये ध्यान में रख लेना है. ओके, नाउ द टर्म फॉर
देखो एक बात तो बहुत ही कंसेप्चुअली ध्यान में रखना है, बात बात रिकॉल भी करना है क्या कि दिस हरप्पा कल्चर वॉज एन अर्बन कल्चर. डेफिनेटली दिस हरप्पा कल्चर वॉज अर्बन कल्चर, अर्बन कल्चर सरप्लस इकोनॉमी, सरप्लस इकोनॉमी ये हमने बात करी भी थी पहले, है ना. हाउ दिस हरप्पा कल्चर एंटर्ड इन द सरप्लस इकोनॉमी ड्यू टू द स्ट्रॉन्ग मेटल लाइक ब्रॉन्ज. ओके एंड हमने देखा था इन द एंटायर स्टोन एज, नॉट इन इन द एंटायर स्टेज ऑफ एज ऑफ स्टोन एज, अप टू मेसोलिथिक एज ह्यूमन बीइंग वॉज इन सर्वाइव हंटर एंड गैदरर्स फेज, ओनली कंज्यूमर्स, टोटली डिपेंडेंट ऑन नेचर. बट इन द न्योलिथिक एज ह्यूमन बीइंग लर्नड अबाउट एग्रीकल्चर एंड हैड स्टार्टेड देयर ओन प्रोडक्शन एंड एंटर्ड इन द सर्वाइवल इकोनॉमी. डेफिनेटली दे वर प्रोड्यूसिंग देयर ओन प्रोडक्शन बट जस्ट फॉर सर्वाइवल, नथिंग फॉर अ स्टोरेज. ओके बट इन द आफ्टर द चैल्कोलिथिक एज ह्यूमन बीइंग एंटर्ड इन द सरप्लस इकोनॉमी. हाउ वी कैन से दे वर लिविंग इन सरप्लस इकोनॉमी, बिकॉज वी फाउंड द एविडेंसेज ऑफ वॉट, एविडेंसेज ऑफ ग्रैनरी, अन्नागार, अन्न भंडार. जब सरप्लस होने लगा तभी तो वो स्टोरेज करने के कंडीशन में आ गए थे, यानी सरप्लस हो रहा था. एंड हमने तीन एक बात और भी करी थी कि व्हाट इज द रिजल्ट्स ऑफ सरप्लस इकोनॉमी. थ्री रिजल्ट्स ऑफ सरप्लस इकोनॉमी. नंबर वन, ट्रेड एंड कॉमर्स. डेफिनेटली हम लोग देखेंगे हरप्पा कल्चर हैविंग गुड कंडीशन ऑफ ट्रेड एंड कॉमर्स. एंड सेकेंड थिंग, अर्बनाइजेशन. जब ट्रेड एंड कॉमर्स जब शुरू होगा तो ट्रेड एंड कॉमर्स का सेंटर कौन बनता है, तो जहाँ नॉन एग्रीकल्चरिस्ट पीपल रहते हैं उसी एरिया को कहते हैं अर्बन कल्चर, अर्बन एरिया. शहर, नगरीकरण, अर्बनाइजेशन इज द सेकेंड रिजल्ट ऑफ वॉट, सरप्लस इकोनॉमी. एंड द थर्ड रिजल्ट, अच्छा एक बात और, अर्बनाइजेशन का भी हमें पूरा एविडेंसेस मिलता है हरप्पा सिविलाइजेशन में. देयर वेर अ लॉट ऑफ अर्बन एरिया और सिटी एरिया इन द हरप्पा सिविलाइजेशन. हरप्पा, मोहनजोदारो, सुतका गेंडोर और धौलावीरा, सो मेनी सिटीज, चनहुदुरु, मोस्ट इंडस्ट्रियलाइज सिटी ऑफ हरप्पा सिविलाइजेशन. तो बहुत सारी हमें अर्बन एरिया का अर्बन एरिया दिखाई देता है. सो बिल्कुल कह सकते हैं अर्बन कल्चर, एंड इट वाज डेफिनेट इट वाज द रिजल्ट ऑफ सरप्लस इकोनॉमी. उसके बाद मैंने कहा था थर्ड रिजल्ट क्या होता है, थर्ड रिजल्ट डिवीजन ऑफ लेबर. यस, डिवीजन ऑफ लेबर. तो डिवीजन ऑफ लेबर मीन्स इफ वन मैन इज प्रोड्यूसिंग फॉर 10 पीपल, ठीक है, वन अगर एक ही आदमी 10 बरह के अनाज बराबर अनाज 10 आदमी के लिए अनाज पैदा करना लग जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, 9 पीपल विल बी फ्रीड फ्रॉम द टेंशन ऑफ प्रोडक्शन ऑफ ग्रेन्स. तो डेफिनेटली दोज पीपल विल डू अनदर वर्क, है ना, वो लोग क्या करेंगे, दूसरा काम करेंगे. तो वहीं से हो जाता है डिवीजन ऑफ लेबर, है ना, श्रम विभाजन. वो डॉक्टर्स बनेंगे, इंजीनियर्स बनेंगे, ट्रेडर्स बनेंगे, मर्चेंट्स बनेंगे, है ना, फिलोसोफर बनेंगे, प्रिस्ट बनेंगे, है ना. इस तरह के हमें क्या दिखाई भी देते हैं, प्रिस्ट क्लास, मर्चेंट क्लास, आर्टिजन क्लास, है. तो ये क्या है, डिवीजन ऑफ लेबर्स. सो एंड हरप्पा में ये तीनों चीजें दिखाई देती है, थ्री रिजल्ट्स ऑफ सरप्लस इकोनॉमी. एम आई राइट? तो ये ध्यान में रखना है, हरप्पा कल्चर इज अर्बन कल्चर,
definitely having surplus economy. It means Harappa culture is the example of first urbanization. And that's why 16 Mahajanpad ke samay jo urbanization hua hai. हमें पता है कि ये अर्बनाइजेशन जब डाउनफॉल ऑफ हरप्पा सिविलाइजेशन हो जाएगा या डिक्लाइन ऑफ हरप्पा सिविलाइजेशन के बाद, डिक्लाइन ऑफ अर्बन कल्चर के बाद फिर से एक बार आ जाएगा विलेज कल्चर. वो कौन लेके आएंगे? डेफिनेटली वैदिक आर्यंस लेके आएंगे विलेज कल्चर, नॉन अर्बन कल्चर. बट उनके पास भी जब सप्त सैंधव जैसा फर्टाइल लैंड होगा और उनके पास वो भी आयरन जैसा स्ट्रॉन्ग मेटल मिल जाएगा, देन दे विल डेफिनेटली दे विल एंटर इन द सेकेंड अर्बनाइजेशन इन महाजनपद एज. वैदिक एज हैविंग L2 डिवीजन, अर्ली वैदिक एंड लैटर वैदिक, एंड आफ्टर द लैटर वैदिक एज डेफिनेटली द एडवेंट ऑफ महाजनपद एज. और एंड दैट्स व्हाई द महाजनपद इज आल्सो कॉल्ड द एज ऑफ सेकंड अर्बनाइजेशन. सो डेफिनेटली द फर्स्ट अर्बनाइजेशन टुक प्लेस इन द हरप्पा एज, ब्रॉन्ज एज. ओके, सो देखो, तो एक चीज, एक टॉपिक हम और इसको में करके फिर हम लोग जो है नेक्स्ट क्लास में इसके और भी टॉपिक्स करेंगे, लाइक रिलीजन और डिक्लाइन ऑफ हरप्पा. डेफिनेटली सोसाइटी पे भी डिस्कस करेंगे थोड़ा कंसेप्चुअल पार्ट, एंड इम्पॉर्टेंट कंस्ट्रक्शन ऑफ हरप्पा, लाइक इम्पॉर्टेंट आर्किटेक्चर ऑफ हरप्पा, लाइक ग्रैनरी, ग्रेट बाथ, कॉलेज दैट वाज आल्सो कॉल्ड प्रिस्ट कॉलेज, and dockyard of Luthal. Okay, but now we are going to discuss about the script which was not decoded as yet. Iski lipi to mil gayi hai lekin isse abhi padha nahi ja saka hai. Ha, humne padha tha ki Harappa culture belongs to which part of history? Definitely proto-historic age. Mind it, proto historic age. Entire stone age related to prehistoric age, but Harappa age actually associated with proto historic age. As you know, history having three part: prehistoric, proto historic, and then historic. Okay, so proto historic ka part hai ye Harappa age. क्योंकि इसकी लिपि तो मिल गई है, वी हैव रिटन अ स्क्रिप्ट, बट वी आर नॉट कैपेबल टू डिकोड इट. ये क्या है? नॉट क्लियर. द रिटन एविडेंसेज आर नॉट क्लियर एंड वी आर स्टिल डिपेंडेंट ऑन आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस. दैट्स व्हाई हरप्पा एज इज कॉल्ड प्रोटो हिस्टोरिक एज. यहाँ से भी क्वेश्चन आता है, आपको पता है. तो प्रोटो हिस्टोरिक एज है भी है ये, तो इसका स्क्रिप्ट को लेकर के क्या है? डेफिनेटली इसके स्क्रिप्ट को लेकर के देखो, फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट डू मीन बाय स्क्रिप्ट? तो डेफिनेटली स्क्रिप्ट या लिपि किसको कहते हैं? तो स्क्रिप्ट the symbol which is capable to express any language. एक ऐसा symbol या ऐसे symbols जो किसी language को, भाषा को express करते हैं, उसको क्या कहते हैं? Script कहते हैं. लेकिन मैंने बताया था एकदम introduction के class में ही, है ना, a pen है, a pen, a ball. Definitely this symbol expressing about English language. If we are writing kab, kab, definitely these symbols actually expressed what in the language?
तो द सिंबल्स कैपेबल टू एक्सप्रेस एनी लैंग्वेज इज कॉल अ स्क्रिप्ट ओके एंड विच इज रिटेन इन अ स्क्रिप्ट इज कॉल्ड रिटेन एविडेंस ओके सो वॉट अबाउट द स्क्रिप्ट ऑफ हरप्पा बट आप स्क्रिप्ट को ही जान लो पहले तो जैसे कि इंडिया में जो आपने फैमिली जो आपके लिए फैमिलियर स्क्रिप्ट हैं वो कौन कौन से तो वो हैं आपके जो स्क्रिप्ट है लाइक देखो स्क्रिप्ट में जैसे कि आप जो जानते हो वो है ब्राह्मी अभी हमारे पास स्क्रिप्ट नहीं लिखना शुरू किया मेरे पास स्क्रिप्ट की बात कर रहे हैं स्क्रिप्ट ब्राह्मी ब्राह्मी लेटर बिकम देवनागरी है ब्राह्मी देवनागरी अदर इंडियन ऑलमोस्ट ऑल इंडियन लैंग्वेजेस वो लिखे जाते हैं एंड मैंने पहले ही बताया कि लैंग्वेज अलग चीज़ होता है ना लैंग्वेज है स्क्रिप्ट सिंबल्स होते हैं वो किसी लैंग्वेज को एक्सप्रेस करते हैं एंड लैंग्वेज तो डेफिनेटली क्या होते हैं जो कम्युनिकेट करने के जो साउंड क्रिएट करते हैं तो ब्राह्मी में जैसे कि लैंग्वेज हम लोग क्या लिखा करते थे पाली पाली प्राकृत संस्कृत इट से देवनागरी में जैसे अभी लिख लगते हैं हिंदी अदर लैंग्वेजेस लाइक सॉरी अदर इंडियन स्क्रिप्ट लाइक जैसे देवनागरी में ही लिखे जाते हैं लेकिन लैंग्वेज लिखा जाता है जैसे गुजराती मराठी तो ऐसे हैं बहुत से उनके भी देवनागरी जैसे ही है देवनागरी ही जैसे हैं क्या मतलब देवनागरी ही है सच पूछो तो गुजराती में बस ऑलमोस्ट सारे जो अल्फ़ाबेट है वो हिंदी से मिलते ही हैं बस ऊपर की जो लाइन होती है जिसको कहते हैं सिरोरेखा वो नहीं होती है अदरवाइज आप गुजराती पढ़ने में आपको ज़्यादा दिक्कत होगी नहीं अगर एक बार पढ़ने लग जाओ तो मराठी में भी बस वैसे ही है बिल्कुल देवनागरी ही है आप उसको भले उसके भाषा में कुछ अलग से वर्ड्स होते हैं अदरवाइज नहीं तो उसमें भी है इसी थू को ना कहा यहाँ मत थू के नहीं पुरुषा साठी ये पुरुषा साठी महिला के लिए पुरुषों के लिए आप बहुत इजीली पढ़ सकते हो तो डेफिनेटली वो इंडियन स्क्रिप्ट एक जैसे ही है ऑलमोस्ट सारे तो पाली प्राकृत हिंदी जैसे जैसे सब लैंग्वेजेस हो गए और इधर स्क्रिप्ट हो गए मेरे को ये बताना था मुझे ये बताना था असल में कि ये सब जो जैसे लैंग्वेजेस होते हैं वो कैसे लिखते हैं लेफ्ट टू राइट एम राइट एंड लेफ्ट टू राइट लेफ्ट टू राइट लेफ्ट से शुरू करते राइट को लिखते हैं फिर लेफ्ट से शुरू करते राइट से खत्म करते ऐसे होते हैं बट कुछ ऐसे भी स्क्रिप्ट हैं जो हम बिल्कुल रिवर्स डायरेक्शन में लिखते हैं लाइक स्क्रिप्ट में ले लो खरोष्ठी लैंग्वेज क्या है लैंग्वेज में लाइक अरेबियन टर्किश पर्शियन उर्दू इज नॉट ए बेसिक लैंग्वेज उर्दू इज द रिजल्ट ऑफ सिंथेसाइजेशन ऑफ लैंग्वेजेस जस्ट लाइक हिंदी इज नॉट ए बेसिक लैंग्वेज हिंदी इज ऑल्सो ए रिजल्ट ऑफ वॉट
synthesization of languages, tatsam, tadabhav, desaj, videsaj, is equal to Hindi. In the same way, kharoshti is the result of synthesization of languages, Arabian plus Turkish plus Persian plus English is equal to Urdu. Urdu mein English ke bhi bahut sare words hote hain. Am I right? तो ये है ऐसे, ये तो उसे बनाओगे, हमें समझ में आ गई की बात कि इस टाइप से जनरली स्क्रिप्ट लिखे जाते हैं, लेफ्ट टू राइट, खरोष्ठी लेके लिखा जाता है राइट टू लेफ्ट, राइट टू लेफ्ट. डायरेक्शन चेंज करने का तो ये थोड़ी हो जाएगी, राइट आ जाएगा लेफ्ट पे और लेफ्ट चलाएगा राइट पे, वो तो अपनी जगह ही रहेगा. हमारा डायरेक्शन भले चेंज होगा, राइट टू लेफ्ट. हाँ, तो ऐसे जैसे लिखते हैं, आपने देखा होगा अरेबियन लिखा हुआ, पर्शियन, ये उर्दू लिखा हुआ देखा होगा. वो किसी बुक का पेज भी शुरू होता है पीछे से ही शुरू होता है और लिखा भी जाता है राइट टू लेफ्ट. बट हरप्पन पीपल्स वेयर वेरी स्मार्ट पीपल and they were doing very smart work. वो कैसे लिखते थे? Definitely they were starting from right, then left, and then फिर पेन उठाने की भी जरूरत नहीं, फिर इधर से start, then you. Right to left, left to right, left to right, and then left to, I mean to say right to left, then left to right, and then again right to left, and then उनके sentence end जहाँ पे होता है, जो उनके एंड ऑफ द सेंटेंसेस हैं, ठीक है, वो कहाँ पे एंड होते हैं उससे पता चल जाता है कि उन्होंने राइट से स्टार्ट किया है हमेशा. ठीक है, एंड ऑफ द सेंटेंस से पता चल जाता है कि उन्होंने स्टार्ट कहाँ से लेते हैं, राइट से लेते हैं. राइट टू लेफ्ट, लेफ्ट टू राइट, राइट टू लेफ्ट, लेफ्ट टू राइट, तो इसको कह सकते हैं कैसे, ये बिल्कुल यूं, इट इज कॉल्ड बूस्ट्रोफेदन. बूस्ट्रोफेदन बूस्ट्रोफेदन स्क्रिप्ट. सो हरप्पा स्क्रिप्ट वॉज बूस्ट्रोफेदन स्क्रिप्ट. बूस्ट्रोफेदन वेरी इजी टू अंडरस्टैंड, बूस्ट्रोफेदन स्क्रिप्ट, एंड यू शुड नो इट. And the symbols are, symbols इनके कैसे हैं, तो pictographic है, मतलब picture जैसा है, ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है, fish का shape जैसा भी symbols है, ऐसा है. तो दीज टाइप ऑफ सिंबल्स डेफिनेटली क्या होता है कि हैविंग एक्सप्रेशन इन इटसेल्फ, एंड दैट्स व्हाई इट इज आल्सो कॉल्ड, द हरप्पन स्क्रिप्ट इज आल्सो कॉल्ड पिक्टोग्राफिक, पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट. In Hindi, it is also called Bhav Chitratmak Lipi. Bustrophedan script ka to Bustrophedan hi hoga. Agar hum dusre language mein padhenge to. Bustrophedan script. On the basis of writing technique, writing direction ke according jo writing technique jo inka hai,
उसके अकॉर्डिंग इट इज कॉल्ड, इट शुड बी कॉल्ड बुस्टोफेदन, बट जो इनके सिंबल्स के जो एक्सप्रेशन है, अकॉर्डिंग टू द एक्सप्रेशन ऑफ सिंबल्स, डेफिनेटली इट मस्ट बी कॉल्ड पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट, एंड दैट्स व्हाई हरप्पा सिविलाइजेशंस अ स्क्रिप्ट हैविंग टू नेम्स, वी कैन से बुस्टोफेदन स्क्रिप्ट और पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट। जब भी क्वेश्चन आएगा तो वो आएगा कैसे, या तो बुस्टोफेदन ही ऑप्शन में होगा या पिक्टोग्राफिक ही होगा, एम्फीबियन नहीं देगा कि दो दो ऑप्शन सही हो, ठीक है। बट डेफिनेटली जब मेंस में लिखेंगे हम अबाउट द स्क्रिप्ट ऑफ हरप्पा, डेफिनेटली वी हैव टू राइट बोथ नेम्स, बुस्टोफेदन एंड पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट। ओके, गॉड ब्लेस यू, टेक केयर, वी विल डिस्कस अदर्स टॉपिक लाइक इम्पॉर्टेंट आर्किटेक्चर ऑफ हरप्पा, रिलीजन ऑफ हरप्पा, सोसाइटी ऑफ हरप्पा, डिक्लाइन ऑफ हरप्पा, ठीक है, ऑल दीज इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स इन द नेक्स्ट क्लास। गॉड ब्लेस यू, टेक केयर।